वेलकम बैक टू एक्सोटिक पेट एसोसिएशन। माय नेम इज निशान। आपकी ये वीडियो में जितने भी आप पपीज देखेंगे सारे सेम सेलर के पास अवेलेबल हैं, मुंबई में है एंड ऑल ओवर महाराष्ट्र तक सबका डिलीवरी हो जाएगा। तो फर्स्ट वन दीज आर शिजू पपीज, जो कि काफ़ी अच्छे क्वालिटी में है, हेल्दी क्वालिटी में है। ये मेल पपी है और इनके पास फीमेल्स भी अभी अवेलेबल है एंड लोकेशन इज मुंबई itself and can be transported to all over Maharashtra. Then next these are white Pomeranian puppies, almost 35 to 40 days के बीच में पपीज का एज है, जो कि अच्छा है, अच्छा क्वालिटी में है, हेल्दी क्वालिटी में है और ये भी ऑल ओवर महाराष्ट्र तक डिलीवरी हो जाएगा। बेस्ट लोकेशन इज मुंबई itself. Then next आते हैं डेक्स। दिस वन इज ए पग पपी, 32 days ओल्ड पपी और कुछ ही दिनों में दिस विल बी रेडी फॉर गोइंग टू ए न्यू होम। सो किसी को बुकिंग वगैरह करना है तो उससे लगे सर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और पग एक ऐसा ब्रीड है जिसको आप अगर आप बहुत ज़्यादा टाइम ना भी दे तभी भी ये घर में बहुत बढ़िया तरीके से रहते, ये अकेले भी मतलब रह सकते, इसको इतना कॉम्पोनेंट की जरूरत नहीं है। सो इफ एनीबॉडी रिकॉर्ड एनी ऑफ दिस पपीज और ऑल ऑफ दिस पपीज देन सेलर्स नंबर इज ऑन स्क्रीन।